सीजन चेंज होने पर सर्दी, खांसी, बुखार, थ्रोट इन्फेक्शन आदि प्रॉब्लम्स होने लगते हैं। इन सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए 1 चम्मच जीरा लें, 1 इंच अदरक के टुकड़े को कद्दूकस कर लें, 10-15 पत्ते तुलसी के ले लें, 1 गिलास पानी में इसे अच्छी तरह उबालें। जब पानी आधा बच जाए तो इसमें मिठास के लिए थोड़ी सी धागे वाली मिश्री मिला लें। डायबिटिक पेशेंट इसे स्किप कर सकते हैं। अब इसे छान लें और गर्म गर्म चाय की तरह सुबह शाम घूट घूट कर पिएं। इससे सर्दी, जुकाम, खांसी, गले की खराश दूर होती है। जमा हुआ कफ भी निकल जाता है।